आप सभी को दिखाने वाले हैं मोस्ट ब्यूटीफुल प्लेस जो कि रामानुजगंज से 30 से 40 किलोमीटर की दूरी पर होगा। ये प्लेस में आते ही आप लोगों को ट्रैकिंग करने का मौका मिलेगा जो कि 1 किलोमीटर की ट्रैकिंग करनी पड़ती है। फिर उसके बाद मजबूरी से हम लोग को पहुंचना पड़ता है अपने दोस्तों के साथ ये प्लेस में, क्योंकि ऐसे दोस्त रहेंगे तो मज़ा बहुत आएगा। और यहाँ पास आते ही आप लोगों को बहुत अच्छा व्यू दिखने को मिलेगा और नेचर का इतना अच्छा रूप देखने को मिलेगा कि आप खुश होकर सोचेंगे कि यहीं पास बस जाए। और यहाँ का प्लेस देखकर तो मेरा दिल मस्त हो गया था और मन खुश हो गया था। आप लोगों को ऐसी ही वीडियो देखनी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और इसका लॉन्ग व्लॉग आ गया है, जाकर चैनल को विजिट कर आप देख सकते हो। और ऐसे ही मैं अपने दोस्तों के साथ आया तो मौज मस्ती तो करना बनता ही है, और ऐसे ऐसे दोस्त रहेंगे तो मज़ा तो आएगा ही। तो तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।